मम्मी कल रात को नानू आए थे क्या? नानू नहीं आए तो थे? क्यों, क्या हुआ? और रात को आप डैडी डैडी कर रहे थे ना? डैडी डैडी कर रहा था। कहाँ से नहीं लगाई? क्या हुआ पापा? कुछ नहीं बेटा, वो बस गले में खाना अटक गया था। खाना अटक गया था। क्या बोल रहे हैं? क्या बोल मुझे रहा क्या है? पता कि क्या बोल रहा है। और हाँ पापा, मैं आपके खिलाफ ना पुलिस कंप्लेन कर दूंगा। क्या? ये तेरे पुलिस कंप्लेन। पुलिस कंप्लेन? लेकिन बेटा क्यों? हाँ मुझे सब पता है, मैं सब समझता हूँ। आप रात को मम्मी को मारते हो ना? मम्मी को मारते हो नहीं नहीं रात को बेटा, ना? ऐसा कुछ भी नहीं है। और भला मैं क्यों मारूंगा तेरी मम्मी को? हाँ, क्यों मारेगा? रात में सही ना बात। मुझे मम्मी की चिल्लाने की आवाज आती है। अरे तो रात का आवाज भी चिल्लाने का आ मैं तो रहा बस था। तेरी मम्मी से प्यार करता हूँ, और मैं क्यों मारूंगा इसको? क्यों मारेगा इसको? हाँ हाँ बेटा, पापा बस प्यार करते हैं मुझे, प्यार करते मारेंगे हैं? क्यों भला वो मुझे? ऐसा कौन सा प्यार है जो पापा मुझे नहीं करते? वो बेटा बड़े हो गए,